विहूणा कत कत लूजै, नानक हुक्मी लिखिय लेख, जेहा वेखै तेहा वेखो, नानक हुक्मी लिखिय लेख, जेहा वेखै तेहा वेखो। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। गरीब नवाज सतगुरु, लोक परलोक दे रखियक, सर्व कला समर्थ, सर्व कला भरपूर शब्द गुरु, गुरु ग्रंथ साहिब जी दे चरणा कमलां विच आप जी ने हाजरी लवा के वाहिगुरु वालों मिले इस मनुखा शरीर नू सफल किया है। अज दा श्लोक सतगुरु गुरु नानक साहब जी ने साडे लाभ वास्ते, फायदे वास्ते उच्चारण किया है, क्योंकि मनुख का जीवन कीमती बहुत है, ते जिन्ने कोई चीज ज्यादा कीमती होवे उन्ना उसनू बंधन भी ज्यादा पेंदे, जिन्ना कोई हीरा ज्यादा कीमती है उतना ओदी सुरक्षा ज्यादा करनी पेंदी है, उन्नी ओदी सिक्योरिटी ज्यादा करनी पेंदी है। मिट्टी दी रखवाली कोई लोड़ नहीं करन दी, मिट्टी तां एक तरह दे नाल पई रहिंदी है, उसनू कोई खतरा नहीं है, पर मनुखी शरीर दे अंदर एक बड़ा कीमती हीरा वाहिगुरु ने पा के सानू इस जगत विच भेजिया है, उनू धन गुरु ग्रंथ साहिब जी ने कहा कि नौ निज अमृत प्रभु का नाम, दे ही मैं इसका विश्राम। जिथे सतगुरु गुरु ग्रंथ साहिब जी ने इस मनुखा शरीर की कचियाई ते विकारा वल इशारा बार बार किया है, उदे नाल ए भी कहा कि जे तू अपनी बिरती नू गुरु के शब्द नाल जोड़ेगा कि जरूरी नहीं तेरे अंदर रब ने पाप ही पाए ने, विकार ही पाए ने, वो विकार ते तां बड़े ने क्योंकि जदों तू जीवन दी शक्ति दा दुरउपयोग कीता है। विकार अखर दा अर्थ भी ए बनता है, आ दो लफ्ज ने गुरबाणी विच गुण और अवगुण। सच जाणो इस शरीर दे विच अवगुण नहीं हन, ये सिर्फ उस रब वालों पाई हुई जोत दा जदों रिलेशन शरीर नाल हुंदा है, संबंध बनता है, उदों इहदे रंग बदल जांदे ने, अंदर कोई विकार नहीं है, अंदर तां जोत टिकाई है। गुरु साहिब ने कहा है शुरू विच कोई विकार नहीं सी पाया, हजूर कहते ने यह शरीरा मेरिया हर तू मैं जोत रखी, उथे नहीं कहा भी तेरे विच काम पाया सी, क्रोध पाया है, लोभ पाया है, ये शब्द नहीं है, उथे सिर्फ जोत की गल की है, जोत ते स्वच्छ है, और जोत का सुभाव की है, जिवें पानी का सुभाव है ठंडा जां गर्म होना, अग्नि का सुभाव है गर्म होना, साड़ना, सेक देना,
ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਵਾ ਦਾ ਆਪਣਾ ਸੁਭਾਅ ਹੈ, ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਸ ਜੋਤ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਸੁਭਾਅ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਪਈ? ਜਿਵੇਂ ਅੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸੇਕ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜੋਤ ਵਿੱਚੋਂ ਕੀ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਜੋਤ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਹੈ ਸਿਰਫ ਪ੍ਰੇਮ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪ੍ਰੇਮ ਆ ਰਿਹਾ ਲਗਾਤਾਰ। ਇਸ ਲਈ ਵਾਰ ਵਾਰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਬੜਾ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤਾ, ਪ੍ਰੇਮ ਕਰ, ਪ੍ਰੇਮ ਭਗਤੀ ਪੈਦਾ ਕਰ। ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਵੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਅੰਦਰੋਂ ਸ਼ਕਤੀ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਵੇਂ ਲਾਈਟ ਬਲਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਚਾਨਣ ਖਿਲਰਦਾ ਪਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਤੂੰ ਰਸਤਾ ਦੇ, ਉਹ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਗੁੰਮ ਹੋਇਆ ਪਿਆ, ਤਾਂ ਹੀ ਤੇ ਦੁੱਖ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੇਮ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਦਬਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਸ਼ਕਤੀ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ ਦਸਵੇਂ ਦੁਆਰ ਧਿਆਨ ਦੇ ਰਾਹੀਂ, ਜਿਹਨੂੰ ਦਸਵਾਂ ਦੁਆਰਾ ਜੋਗੀਆਂ ਨੇ ਹੋਰ ਢੰਗ ਨਾਲ ਕਿਹਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਿਰ ਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਚਲੋ ਉਹਦਾ ਕੇਂਦਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੇਮ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਨੌ ਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘਦੀ ਉਦੋਂ ਵਿਕਾਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਰਸਤਾ ਜਿਵੇਂ ਪਿੱਛੋਂ ਝਰਨਾ ਕਿਤੋਂ ਨਿਕਲਿਆ ਸੀ ਪਹਾੜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੇ ਅੱਗੋਂ ਤੁਰਦਾ ਤੁਰਦਾ ਉਹ ਕਿਸੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਗੰਦੇ ਨਾਲੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਗਿਆ, ਉਹ ਪਾਣੀ ਮੈਲਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਿੱਛੋਂ ਤਾਂ ਠੀਕ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਇਹ ਕਿਹਨੂੰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਦਸਮ ਦੁਆਰਾ ਕਿਹਾ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ? ਕੋਈ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਸੱਜਣ ਕਹਿੰਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਨਾ ਲਵੋ ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰਮਤਿ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵਾਰ ਵਾਰ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਮੰਨਿਆ। ਹਾਂ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹੀ ਵੀ ਸਿੱਖ ਦਾ ਪ੍ਰਯੋਜਨ ਦਸਵਾਂ ਦੁਆਰਾ ਖੋਲਣਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦਾ ਪ੍ਰਯੋਜਨ ਆਪਣੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵਿੱਚ ਲੀਨ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਖੁੱਲ ਜਾਏ ਤਾਂ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਉਹ ਦਸਮ ਦੁਆਰੇ ਦਾ ਅਰਥ ਇੰਨਾ ਹੀ ਹੈ ਸਿਰਫ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਅੰਦਰ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ, ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਜਹਾਜ਼ ਉੱਡਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੀ ਰਾਡਾਰ ਪ੍ਰਣਾਲੀ ਉਹਨੂੰ ਥੱਲਿਓਂ ਕੰਟਰੋਲ ਰੂਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸੰਪਰਕ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਦੀ, ਕਿੰਨੀ ਉਚਾਈ ਤੇ ਹੈ, ਕਿੰਨੀ ਨਿਵਾਣ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਕਿੰਨੀ ਰਫਤਾਰ ਤੇ ਹੈ, ਉਹ ਪਿੱਛੋਂ ਸੰਪਰਕ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਦਾ। ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਧਿਆਨ ਉਹ ਸ਼ੁੱਧ ਹੋ ਜਾਏ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦਸਮ ਦੁਆਰਾ ਹੈ। ਉਹ ਸ਼ੁੱਧ ਹੋ ਜਾਏ, ਕੰਮ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ, ਸਾਰੇ ਇੰਦਰੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਲਵੇ, ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਆ ਪੰਜ ਜਿਹੜੇ ਗਿਆਨ ਇੰਦਰੀ ਨੇ, ਚਮੜੀ ਹੈ, ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ, ਕੰਨ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਸ਼ਕਤੀ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਪਸ਼ਟ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਤ ਦਰ ਵਸੈ ਕਵਣ ਦਰ ਕਹੀ ਹੈ, ਦਰਾਂ ਭੀਤਰ ਦਰ, ਕਿਸੇ ਦਰਵਾਜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ, ਦਰਵਾਜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹਨੂੰ ਦਸਵਾਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਨੌਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਨੌ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਦੇ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਨੌ ਦੇ ਨੌ ਮੁਰਦਾ ਨੇ, ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਿਆਨ ਹੈ, ਅੱਖ ਕੰਮ ਕਰੇਗੀ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਵੇਖੀ ਜਾਏਗੀ, ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੀ, ਜੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਧਿਆਨ। ਇਸ ਲਈ ਇੱਕ ਜਿੱਥੇ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਨੀਂਦ ਦੱਸੀ ਗਈ ਹੈ, ਨਿੰਦਰਾ ਤੰਦਰਾ ਤੇ ਇੱਕ ਤੀਜੀ ਹੈ ਸੁਖੋਪਤ, ਇੱਕ ਚੌਥੀ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਨੀਂਦ ਹੈ ਉਹ ਡਰਾਈਵਰ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਗੱਡੀ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਦੇ ਕਦੇ, ਜੇ ਕਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਾਪਰਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਉਹ ਨੀਂਦ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਮਨੁੱਖ ਗੱਡੀ ਚਲਾ ਰਿਹਾ, ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖੀ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਅੱਖ ਉਹਦੀ ਖੁੱਲੀ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦਿਸੀ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਸੜਕ ਵੀ ਦਿਸਦੀ ਹੈ, ਗੱਡੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਪਰ ਧਿਆਨ ਜਿਹੜਾ ਨੀਂਦ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਵੇਖ ਵੀ ਰਿਹਾ ਪਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਉੱਥੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਚੌਥੀ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਨੀਂਦ, ਜਿਹਦੇ ਇਸ ਅੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸੰਪਰਕ ਟੁੱਟਾ ਨਹੀਂ ਦਸਵੇਂ ਦੁਆਰੇ ਦਾ, ਅੱਖ ਮੁਰਦਾ ਹੈ, ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਐਸੇ ਲੋਕ ਅੱਖ ਖੋਲ ਕੇ ਵੇਖਣ, ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਵੇਖਣ, ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਖ ਵਿੱਚ ਧਿਆਨ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਔਰ ਜੇ ਧਿਆਨ ਹੈ ਵੀ ਤੇ ਉਸ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਇੱਕਦਮ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਸਰੇ ਕਿਰਨਾਂ ਵਾਂਗ ਇੱਕ ਸ਼ਕਤੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਕਿ ਉਹ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ, ਬਾਹਰੋਂ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਉਹ
खैर विषय कोई इन्हें लोड़ी दे नहीं, पर फिर भी मैं कह रहा एक्सरे किरणा जिहड़ियां आउंदियां ने बंदे दियां हड्डियां दी उह तस्वीर लैंदे ने, मास दी नहीं आउंदी। एक खास तरह की दवाई है LDX, वह पी के मनुख दी अखां विच एक्सरे किरणा उतर आउंदियां ने, वह जिधर देखता है बंदे का मास नहीं दिसदा, ना कपड़े दिसदे ने, हड्डियां दिसदियां अंदरों, नाड़ियां दिसदियां। वो दिमाग की एक तरह की गलत परिस्थिति होंगी है जिदे नाल गलत दिसदा है। इसलिए बहुते दिमाग के इस तरह के रोगी कहणगे भूत प्रेत दिसदे ने, भूत प्रेत क्यों दिसदे ने, बंदिया का मास नहीं दिसदा, हड्डियां दिसदियां, इस करके डर जाते हैं। और ज्यादातर इस तरह होंगे ने, कोई विरला विरला इस रोग तो पीड़ित होंगे, बाकी तो आ पखंडी लोगों के टाए चढ़ जाते। इस करके उस मनुख की दृष्टि उस ये जिन्हें द्वारे ने ये उस एक नाल चल रहे ने, जे वो एक है अख दे विच ते वो अख काम करेगी नहीं ते काम करना बंद कर देगी, जे वो एक ध्यान जुबान दे अंदर है ते जुबान नू स्वाद आएगा, नहीं ते जुबान पावे किन्ना रसना स्वाद भोजन पे चख दीए, ते जे किते पैर विच लगी होवे सट उनू दर्द हो रहा होवे, उधरों बड़ा स्वाद भोजन बंदा खाए ते दर्द वार वार खिंच के स्किन दे राही ध्यान नू अपने विच लै के जाए, ध्यान उस खाने विच नहीं जाएगा ते खाना स्वाद नहीं देगा, वो खाना स्वाद नहीं लगे। इहदी व्याख्या बड़ी लंबी कीती गुरु ग्रंथ साहिब विच सतगुरां ने, इस ध्यान की प्रक्रिया के उत्ते बहुत जोर दिता गया गुरबाणी विच, पर शब्द प्रधान है। मैं जिहड़ा विशा अज दा लंबा शब्द लैण दा यतन करां कि इस ढंग दे नाल अज सतगुरु सच्चे पातशाह जी कृपा कर रहे ने कि मनुख दे मन दे विच इह जिहड़ा ध्यान है ना, जोत रखी परमात्मा ने, विकार नहीं सन रखे, ते दो लफ्ज ने गुण ते अवगुण, सच जाणो वाहिगुरु ने गुण ही पाए सन, पर उन्हां गुणां नूं जदों शरीर नाल स्पर्श मिलिया टच होए ते शरीर दी मैल उन्हां विच पै गई ते ओह ही अवगुण बने। अवगुण तां है ही कोई नहीं शरीर दे विच, अवगुण ते शरीर नाल संबंधित होके बनदे। इस करके ये शब्द गुण जिहड़े ने जदों अवारा हो जाण उहनूं कहिंदे ने अवगुण। ओह पशु जिहड़ा घर विच रख्या होया वफादार, जदों ओह पशु जिहड़ा है अवारा हो जाए, उहदी संगली खुल जाए, ओह फिर दर दर ते हर एक खेत विच चरदा चुगदा है ते हर एक थां तों मार खांदा है। इस तरह साढ़े जीवन की जिहड़ी अंदर वह रही ध्यान की शक्ति है, जिहड़ी परमात्मा वल्लों मिली हुई दात है, जोत है, शब्द है जिहड़ा, ओह जदों गुरु के शब्द नालों टुट जाता है, कला विचरता है, तो फिर वह अवगुण बन जाता है, अवारा पशु बन जाता है, मनुख अवारा पशु वांग हो जाता है। इसलिए कबीर जी ने कहा है भी तू एक अवारा पशु वर्ग है, किवें चार पांव दो सिंघ गुंग मुख तब कैसे गुण गई है, तू तो एक बल्द वर्गा अवारा पशु वर्गा है, उठत बैठत ठेंगा पर है तब कत मूंड लुकई है, हर बिन बैल बिराने हुई है, टूटे कंधन फूटे नाकन कोदों को पास खई है। ये सारा अवारा पशु की निशानी सतगुरु अज कह रहे ने, मनुख दे गुण अवगुण कदों बनते ने, जदों मनुख दे विच हौमै पैदा हो जाती है। अज दे शब्द विच हौमै दे शिकार बंदे का वर्णन किया गया, खास करके सुखमणी साहब के अंदर एक अष्टपदी हजूर ने उचारी ही इहदे उत्ते ਤਾਂ ਕਿ ਮੇਰਾ ਸਿੱਖ ਹਉਮੈ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਨਾ ਬਣੇ। ਉਹਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਮਝ ਲੈਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਕਿੰਨੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੰਕਾਰ ਗਿਣਿਆ ਇਸ ਇੱਕ ਪਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਸੁਖਮਣੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੱਸ ਦੇਗੀ। ਪਹਿਲੇ ਅੰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਰ ਹੰਕਾਰ ਗਿਣੇ ਨੇ। ਪਹਿਲਾ ਹੰਕਾਰ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀ ਰਾਜਸੀ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਹੰਕਾਰ, दूसरा हंकार जदों मनुख दे विच जोबन ते जवानी है उहदा हंकार गिणिया, तीसरा हंकार जिहड़ा मनुख जदों कर्म करदा है धर्म दे ते उहना धर्म दे कर्मां दा हंकार है। इस तरह हजूर गुरु अर्जन देव जी ने गिण के कहा
ਕਿ ਜਿਸ ਕੈ ਅੰਤਰ ਰਾਜ ਅਭਿਮਾਨ, ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜ ਦਾ ਹੰਕਾਰ ਹੈ, ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਰਾਜਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਥੇ ਰਾਜ ਅਭਿਮਾਨ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਕਿ ਰੱਬ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਚਾਰ ਦਮੜੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਚਾਰ ਪੈਸੇ ਪਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਮਕਾਨ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਰਹਿਣ ਸਹਿਣ ਦੇ ਸਾਧਨ ਬਿਲਕੁਲ ਪੂਰੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ। ਉਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਰਾਜਾ ਕਿਹਾ ਗਿਆ। ਜਿਸ ਕੈ ਅੰਤਰ, ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚ, ਬੰਦੇ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਾਜ ਅਭਿਮਾਨ, ਇਹਨਾਂ ਪਦਾਰਥਾਂ ਦਾ ਅਭਿਮਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਕੀ ਹੈ? ਸੋ ਨਰਕ ਪਾਤੀ ਹੋਵਤ ਸਵਾਨ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਐਵੇਂ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਇਨਸਾਨ ਰੱਖ ਕੇ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਨੂੰ ਕਾਲਖ ਲਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਨਸਲ ਦਾ ਕੁੱਤਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਨਰਕ ਪਾਤੀ ਹੋਵਤ ਸਵਾਨ, ਸਵਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੁੱਤੇ ਨੂੰ। ਇਹ ਹੰਕਾਰ, ਇਹ ਖਿਆਲ ਕਰਨਾ, ਸੁਚੇਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ, ਕਿੰਨਾ ਖਤਰਨਾਕ ਹੈ। ਜਿਸ ਕੈ ਅੰਤਰ ਰਾਜ ਅਭਿਮਾਨ, ਸੋ ਨਰਕ ਪਾਤੀ ਹੋਵਤ ਸਵਾਨ, ਦੂਜਾ ਹੰਕਾਰ ਗਿਣਿਆ। ਜੋ ਜਾਣੈ ਮੈਂ ਜੋਬਣਵੰਤ, ਜਾਣੈ ਦਾ ਅਰਥ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਜਾਣੈ ਦਾ ਅਰਥ ਬੜਾ ਬਰੀਕ ਜੇ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ, ਇਹ ਜਾਣਨਾ ਕੀ ਹੈ? ਜਾਣਨਾ ਉਸਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ 24 ਘੰਟੇ ਮਨ ਤੇ ਲਾਗੂ ਰਵੇ। ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਮਝਣਾ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਥੋੜਾ ਚਿਰ ਰਹੇਗਾ, 2-4, 10-20 ਮਿੰਟ, ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਅਸੀਂ ਸਮਝਾਂਗੇ। ਇਹ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਸਮਝ ਛੁੱਟ ਜਾਏਗੀ, ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣਗੇ ਸਮਝ ਵਾਲੇ, ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਬੇਪਰਵਾਹ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਜਾਣਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਜਾਣ ਯਾਨੀ ਕਿ ਅੰਦਰ ਲਗਾਤਾਰ ਚੱਲਦਾ ਹੈ 24 ਘੰਟੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਰੱਬ ਨੇ ਕੀਤੀ ਕਿਰਪਾ, ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਜੋਬਣ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਤੇ ਜਵਾਨੀ ਬਖਸ਼ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਸੁੰਦਰਤਾ ਦੇ ਦਿੱਤੀ। ਔਰ ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਉਸ ਫਿਰ ਸੁੰਦਰਤਾ ਦਾ ਇੱਕ ਫੀਲਿੰਗ ਅੰਦਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਅਹਿਸਾਸ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅੰਦਰ। ਉਹ ਅਹਿਸਾਸ ਉਹਦੇ ਮਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਘਰ ਕਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸੁੰਦਰਤਾ ਦਾ ਤੇ ਜੋਬਣ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠ ਬਣ ਕੇ ਉਹਦੇ ਮਨ ਤੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਤੁਰਦਾ ਫਿਰਦਾ, ਬਹਿੰਦਾ ਖਲੋਂਦਾ, ਸੌਂਦਾ ਜਾਗਦਾ, ਭੋਜਨ ਖਾਂਦਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਸਦਾ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਚੁੱਕ ਕੇ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਉਮੈ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਨਿਰੰਤਰ 24 ਘੰਟੇ ਮਨੁੱਖ ਤੇ ਅਸਵਾਰ ਰਹਿੰਦੀ। ਹਾਂ, ਇਹ ਗੱਲ ਵੱਖਰੀ ਹੈ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਵੀ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਕਿਹਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇਰੇ ਵਰਗਾ ਸੁੰਦਰ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸੁੰਦਰਤਾ ਦਾ ਮਾਣ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਤੂੰ ਸੁੰਦਰ ਹੈ ਉੱਥੇ ਤੂੰ ਭੋਲਾ ਬਹੁਤ ਹੈ। ਸੁੰਦਰ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਭੋਲਾ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਮਿੱਠ ਬੋਲੜਾ ਵੀ ਹੈ, ਸਰਲ ਜਿਹਾ ਆਦਮੀ ਹੈ। ਔਰ ਤੈਨੂੰ ਆਦਮੀ ਸ਼ਬਦ ਮੈਂ ਵਰਤ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਗੁਣ ਆਦਮੀ ਤੋਂ ਪ੍ਰਗਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਸੁੰਦਰ ਹਾਂ। ਕਿਹੜਾ ਮਨੁੱਖ ਇਸ ਜੋਬਣ ਦੇ ਅਹੰਕਾਰ ਤੋਂ ਖਾਲੀ ਹੋ ਸਕੇਗਾ ਜਿਹਨੂੰ ਦੂਸਰਾ ਹੀ ਇਹ ਖਿਆਲ ਦੱਸੇ ਵੀ ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਜੋਬਣ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਖੁਦ ਅਹਿਸਾਸ ਨਾ ਰਵੇ। ਇਸ ਲਈ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਅਗਲਾ ਬਚਨ ਕਿਹਾ, ਕੋਈ ਮਨੁੱਖ ਇਹ ਦੂਜੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਅਹੰਕਾਰ ਸਾਂਭ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਜੋ ਜਾਣੈ, ਜਿਹੜਾ ਜਾਣਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਅੰਦਰ ਫੀਲ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਜੋਬਣਵੰਤ ਸੋ ਹੋਵਤ ਬਿਸ਼ਟਾ ਕਾ ਜੰਤ। ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਮਨੁੱਖ ਨਹੀਂ, ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਉਹ ਗੰਦਗੀ ਦਾ ਕੀੜਾ ਹੈ। ਇਹ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਸੁਖਮਣੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਅਹੰਕਾਰ ਗਿਣਿਆ, ਆਪਸ ਕੋ ਕਰਮਵੰਤ ਕਹਾਵੈ। ਇਹ ਹੁਣ ਧਾਰਮਿਕ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੰਮ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਧਾਰਮਿਕ ਮਨੁੱਖ ਹੈ, ਕਰਮ ਚੰਗੇ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ, ਖਾਂਦਾ ਪੀਂਦਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਵੇਖ ਵੇਖ ਕੇ ਪਹਿਣਦਾ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਸਾਰੇ ਕਰਮ ਜਿਹੜੇ ਚੰਗੇ ਨੇ, ਜੋ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਵੇਖੋ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਵੀ ਸਿੱਖ ਕੋਲ ਰਾਜ ਜਾਂ ਸ਼ਕਤੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ। ਨਾ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖ ਹੈ ਬੜਾ ਕਰੂਪ, ਬੜਾ ਮੈਲਾ ਕੁਚੈਲਾ, ਉਹ ਸੁੰਦਰ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ। ਸਿਰਫ ਉਹਦੀ ਅੰਦਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਭਾਵਨਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮਨੁੱਖ ਸ਼ੁਭ ਕਰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਅਹੰਕਾਰ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੀਸਰਾ ਅਹੰਕਾਰ,
ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਆਪਸ ਕੋ ਕਰਮ ਬੰਤ ਕਹਾਵੇ। ਕਹਾਵੇ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਵੀ ਦੂਜਿਆਂ ਤੋਂ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਮਨੁੱਖ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਵਡਿਆਈ ਕਰਨ ਦੀ। ਇੱਥੇ ਕਹਾਵੇ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਕਹਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਯਤਨ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਬੋਲੋ, ਮੈਂ ਫਲਾਣਾ ਆਦਮੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਆਦਮੀ ਹਾਂ, ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਕੌਣ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਇੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਆਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੜੇ ਲੋਕ ਪਾਓਗੇ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ। ਬੁਰਾਈ ਛੱਡ ਤਾਂ ਦਿੱਤੀ ਪਰ ਉਹਦੀ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਬੁਰਾਈ ਤਾਂ ਛੱਡੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਪਾਪ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਛੱਡਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਅਤੀਕ੍ਰਮਣ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਹਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਧੱਕਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀਵਨ ਦੇ ਨਾਲ। ਜੀਵਨ ਨੇ ਉਸ ਬੁਰਾਈ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਅੰਦਰ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਹੈ ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਢੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਲੁਕਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਹ ਅੰਦਰ ਜੰਮ ਕੇ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਵਿਅਕਤੀ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ ਪਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਬੁਰਾਈਆਂ ਛੱਡ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕੋਈ, ਬੁਰਾਈਆਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਗਵਾਚ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਸਾਚ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ ਜਿਨ ਭੁੱਖਾਂ ਸਭ ਗਵਾਈਆਂ, ਗਵਾਚ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਛੱਡੀਆਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ। ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਛੱਡਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕ ਢੰਗ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗੁਰਮਤਿ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਦੱਸਿਆ। ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਅਹੰਕਾਰ ਵਿੱਚ, ਬੁਰਾਈ ਤਾਂ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ, ਹਿੰਮਤ ਕਰ, ਕੀ ਪਤਾ ਕਿਹੜੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਛੱਡੀ ਸੀ, ਕੀ ਪਤਾ ਚਾਰ ਆਦਮੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਨ, ਅੱਗੇ ਖਜ਼ਾਨਾ ਪਿਆ ਸੀ, ਇੱਕ ਨੋਟਾਂ ਦੀ ਦੱਤੀ ਪਈ ਸੀ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖਿਆ, ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਵੇਖਿਆ, ਚਾਰ ਦਸ ਆਦਮੀ ਵੇਖ ਰਹੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਇਹ ਮਾਇਆ ਪਈ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੀ, ਅਸੀਂ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ, ਇਹ ਕਿਹਦੀ ਮਾਇਆ ਹੈ। ਪਰ ਜੇ ਉਹ ਆਦਮੀ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਫਿਰ ਉਹ ਵਿਅਕਤੀ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦਾ ਉਸਨੂੰ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤਿਆਗ ਹੈ, ਨਕਲੀ ਤਿਆਗ ਹੈ, ਇਹ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਮਾਇੰਡ ਦਿਮਾਗ ਦੀ ਕਾਢ ਹੈ। ਇਹ ਦਇਆ ਕੋਈ ਅਸਲੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਉਸ ਦਇਆ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਮੱਛੀਆਂ ਫੜਨ ਵਾਲਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾਣੇ ਸਿੱਟਦਾ, ਮੱਛੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਦਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਪੁੰਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਤਾਂ ਦਾਣੇ ਤਾਂ ਸਿੱਟ ਰਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਮੱਛੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜਾਲ ਸਿੱਟਿਆ ਫੜ ਲਿਆ। ਇਸ ਲਈ ਧਰਮ ਦਾ ਅਹੰਕਾਰ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਅੰਦਰ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੜਾ ਖਤਰਨਾਕ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਜਾਣੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਆਪਸ ਕੋ ਕਰਮ ਬੰਤ ਕਹਾਵੈ, ਕਹਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮਾਰਗ ਬਣਨਾ ਨਹੀਂ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮਾਰਗ ਮਿਟਣਾ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮਿਟਾ ਦੇ, ਆਪਣੇ ਹਉਮੈ ਦੇ ਬੀਜ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇ, ਇਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਕੇ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੋਪ ਕਰ ਦੇ, ਇਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇ, ਫਿਰ ਤੇਰੇ ਬੀਜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਬੂਟਾ ਉੱਗੇਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣੇ ਫੁੱਲ ਲੱਗਣਗੇ ਤੇ ਉਸ ਫੁੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਿਰ ਸੁਗੰਧ ਹੀ ਆਏਗੀ। ਪਰ ਤੂੰ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਬੀਜ ਲੈ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹੱਥ ਦੀ ਤਲੀ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖ, ਬੀਜ ਤਲੀਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਉੱਗਦੇ, ਬੀਜ ਉਦੋਂ ਉੱਗਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਲਈ ਤੂੰ ਲੁਕਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰ, ਤੂੰ ਦਿਖਾਉਣ ਦਾ ਯਤਨ ਨਾ ਕਰ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਲੁਕਾ ਦੇ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੀਨ ਕਰ ਦੇ। ਆਪਸ ਕਉ ਕਰਮ ਬੰਤ ਕਹਾਵੈ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇਗਾ। ਫਿਰ ਵੀ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਭ ਕਰਮੀ ਸੀ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਨਮ ਮਰੈ, ਫਿਰ ਜਨਮ ਲਏਗਾ, ਫਿਰ ਮਰੇਗਾ, ਬਹੁ ਜੂਨ ਭਰਮਾਵੈ, ਕਈ ਜੂਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਰਹੇ। ਅੱਗੇ ਕਿਹਾ ਧਨ ਭੂਮਿਕਾ ਜੋ ਕਰੈ ਗੁਮਾਨ, ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਧਨ ਜ਼ਿਆਦੇ ਹੈ ਔਰ ਭੂਮੀ ਜ਼ਿਆਦੇ ਹੈ, ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰਹੱਸ ਹੈ। ਧਨ ਭੂਮਿਕਾ ਜੋ ਕਰੈ ਗੁਮਾਨ, ਸੋ ਮੂਰਖ ਅੰਧਾ ਅਗਿਆਨ, ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਜਿਸ ਕਾ ਹਿਰਦੈ ਗਰੀਬੀ ਵਸਾਵੈ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਹੋਣ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਕੋਲ, ਰਾਜ ਹੋਵੇ, ਜੋਬਨ ਹੋਵੇ, ਜਵਾਨੀ ਹੋਵੇ, ਧਨ ਹੋਵੇ, ਸ਼ੁਭ ਕਰਮ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ, ਸਭ ਕੁਝ ਹੋਣ, ਪਰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜੇ ਕਿਸੇ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਆ ਵੱਖਰੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਜਾਏ, ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਜਿਸ ਕਾ ਹਿਰਦੈ ਗਰੀਬੀ ਵਸਾਵੈ, ਨਾਨਕ ਇਹਾਂ ਮੁਕਤ ਆਕੇ ਸੁਖ ਪਾਵੈ। ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮੁਕਤ ਰਹਿੰਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀਵਨ ਮੁਕਤ ਸੋ ਕਹਾਵੈ, ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਤੇ ਬੰਧਨ ਤੋਂ ਬਚੇ ਰਹਿਣਾ, ਜਿਹੜਾ ਬਚੇ ਨਾ ਵਿੱਚ ਰਵੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਹੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਝ ਨਾ ਜਾਏ। ਲੋਕ ਤਾਂ ਧਰਮ ਨੂੰ ਬੰਧਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਵੈਸੇ, ਔਰ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਕ ਚਰਚਿਤ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ, ਉਹ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ, ਇਹ ਧਰਮ, ਇਹ ਪਾਠ, ਇਹ ਕਥਾ ਕੀਰਤਨ ਵਿਚਾਰ, ਇੱਥੇ ਬੰਧਨ ਨੇ ਸਾਰੇ। ਇਹ ਤਾਂ ਉਹ ਲੋਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਰੋਗੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਘੱਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧਰਮ ਬਾਰੇ ਸਮਝ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ।
धर्म इस तरह की कोई चीज नहीं है। धर्म का मतलब है कि तू खुद एक आजाद हस्ती बन, तेरे जीवन की जड़ी शक्ति है ना वो किसी चीज के थले दबी ना रवे, उटा उच्चा उठ जिमें तो प्यारे तेनू खंभ रब ने लाए, पर तू तो घेरिया गया फसया गया। छड़ाउणा चाहुंदे ने, बंधन तोड़ने चाहुंदे ने, बंधन तोड़े हुए मुक्त। आ जिहड़े पदार्थ ने जिहड़ा शरीर है यह रवे तेरे कोल, पर तू इहदी वरतों करे यह शरीर तेरी वरतों ना कर जाए, पदार्थ तेरी वरतों ना करे तू पदार्थां दी वरतों कर सके। इसलिए भाई वीर सिंह जी ने बड़े सुंदर शब्द कहे ने, वो कहिंदे तेनू पता है तेरा जीवन कादे वास्ते सी, तेरा जीवन तेनू रब ने क्यों दिता सी, तेरा जीवन सी किते नदी किनारे, तेरा जीवन सी किते जंगल वेले। इहदा मतलब आ पदार्थां दी भज दौड़, इथों दी भज नस, इथों दा धुआं कार, इहदे तों कदी आजाद होण दी वी सोचिया कर। तेरा जीवन सी किते नदी किनारे, तेरा जीवन सी किते जंगल वेले, तेरे भागां विच अरशां ते उड़ना ते गाउंदिआं फिरन अकेले, तू किथे आण खलोती जिंदे तेरे चार शुफेर चुमेले। चौवां पासिओं मनुख जकड़िया होया फसिया होया, और फसिया है वह अपने हंकार करके। सब तो वड्डा बंधन हौमै दा है, उहने फड़िया होया। कबीर साहब कहिंदे ने 12 वर्ष बालपन बीते, 12 साल की तेरी उम्र जिहड़ी वह बचपन विच बीत गई, 12 वर्ष बालपन बीते, 20 वर्ष कच तप ना कियो, ते 12 तो जिहड़े अगले 20 साल ने यानी कि 12 ते 20 32 इह जवानी दीआं लहरां विच वाहिगुरू नूं भुल गियो, ते अंतर जिहड़ा शरीर दा जिहड़ा तेरी सुरत सी उह लगातार शरीर दे रसां विच डुब्बी रही। 20 वर्ष कच तप ना कियो, इथों तक 32 हो गए, 30 वर्ष कच देव ना पूजा, ते 32 तो अगले जेड़े 30 ने उहदे विच भी तू चज दा कोई काम नहीं कीता, 62 सालां तक तू बेकार विच जीवन गुजार दिता, जिहदा कोई लेखा नहीं है, कोई जिहदा समझ नहीं आ रही भी क्यों मिलिया सी, कादे वास्ते सी। इसलिए एक सज्जन गुरु गोबिंद सिंह सच्चे पातशाह दे चरणां विच आए सन, उहनां दी उमर सी 70 कु साल। एक दिन उह नौजवानां ने पुछ लिया, बापू तेरी उम्र किन्नी कु है, कहन लगा मैं कल 10 सालां दा होया। उन्होंने मखौल कीता, उपहास कीता, कहन लगे अजे जवानी दी वासना नहीं गई, परत के जवानी तो शुरू करना चाहुंदा। वो कहिंदा पहलां ते इह गल सी जिहड़ी तुसीं कह रहे हो ते हुंदी है लोकां विच, वो बुढ़े हो के फिर जवान होना चाहुंदे, सच जाणो इह सच है। मनुख अपने बुढ़ापे की सुरत द्वारा जवानी दियां तकदीरां अंदर घड़दा है, बणाउंदा रहिंदा है, वो सहमत नहीं हुंदा कि वाहिगुरु ने जिवें तोरिया हुण उस उम्र दे नाल हम सफर होके तुरना चाहिए। वो कहिंदा पहला जरूर बिरती सी, पहला यह बिरती है सी कि सिर पलिया दाढ़ी पली, मुछां भी पलियां, रे मन गहले बावले माणे क्या रलियां, यह अवस्था है सी। पर जिदन दा मैं कलगियां वाले दे चरणां विच आया और जिस दिन मैं आया सी उस दिन मेरी शरीरक उम्र सी 60 साल, ते जदों आ के चरण फड़े पता नहीं ये वो बजुर्ग होएगा जां कौन सी जिन्हों कलगियां वाले दे चरणां दे रस दा पता सी। एक बारी महाराजा रणजीत सिंह ने, क्योंकि वह बड़ा समा अगली सदी सी 18वीं जिहड़ी जिन्हों 19वीं सदी कहिंदे ने, उन्हें खोज करवाई सी अपने राज विचों भी कोई इस तरह का बंदा मैनू लभ के दिओ जिन्हें गुरु गोबिंद सिंह दे दर्शन किते होण, क्योंकि सतगुरु चढ़ाई किते सन 1708 विच, ते सिख राज होया सी तकरीबन 1800 विच। उहदे तों बाद उन्हें खोज करवाई, बड़ी खोज करन तों बाद एक बजुर्ग मिलिया जिहड़ा बहुत बुढ़ा सी, उहदी बांह फड़ के दरबार विच लै के आए। महाराजा रणजीत सिंह खुद उठ के गया, उहदे पैरां नूं हथ लाया, मत्था टेकिया और फिर बड़े सत्कार नाल उच्ची थां ते बिठा के
जल पानी छकाया ते फिर एक गल कही उसने, कह लगा जिदी बदौलत मेनू राज मिलिया उस गुरु गोबिंद सिंह दे तुसी दर्शन किते ने, जदों दीदार किते सन उस वक्त किवें दा सी मेनू थोड़ा जिहा सुनाओ। वह कहिंदा वी हुण मेरी उम्र बहुत हो चुकी है, मैं ज्यादा नहीं मेनू याद रहा, पर एक गल दा मेनू पता है बई कलगियां वाले इन्नी जल्दी जल्दी किसी नूं अपने पैरां ते मत्था नहीं सी रखण दे, ज्यादातर वह तीर हुंदा सी उहनां कोल, हथ विच तीर रखदे सन और तीर ही लाउंदे हुंदे सन, ज्यादा हथ भी नहीं सन लाउंदे, कदी कदी किसी मनुख दे सिर ते हथ रखदे होणगे, खास करके आम संगत आउंदी सी बीबियां दी और वह तीर ही लाया करदे सन एक आशीर्वाद दे रूप दे विच। वह कहिंदा वी ज्यादियां नूं तीर ही लाउंदे सन और नेड़े नहीं सी उन्हां दे टुकिया जांदा, दूजी गल इह सी वी नेड़े जाणा ही बड़ा मुश्किल सी, उन्हां दा प्रभाव ही इन्ना सी कि बंदा वेख के दूरों ही रुक जांदा सी। पर एक दिन मैं हिम्मत की, मैं नेड़े चला गया, तख्त ते बैठे सन कुदरती उन्हां दे चरण भी नंगे सन, मैं सोचिया मना शायद पाप कटे जाण, दौड़ के अज मौका है, दौड़ के कहिंदा मैं मथा ला दिता ते ओह किसे रंग विच बैठे सन हिलाए उन्हां भी नहीं चरण, ते जदों मेरा मथा उन्हां दे चरणां ते लगा सी एक लहर मेरे मथे विचों सारे शरीर दे विच फिर गई ते मैनू ए दुनिया भुल गई ते एक ऐसा रस आया जिहड़ा मैं पिछले सारी उम्र विच कदी नहीं सी वेख्या। इस तरह का एक आनंद मैनू मिलिया, इस तरह का एक अंदर चरनाहट छिड़ गई, कोई शरीर तो अगला ही रस मिलिया जिहड़ा शरीर द्वारा कदी मिलदा ही नहीं। फिर की होया, कहन लगे फिर मेरा चित करदा नहीं सी चुका हुणे तू मथा उथे प्यार विच चरणां दे उत्ते। इन्हों भाई वीर सिंह होरां ने निरूपण किया, वह कहिंदे ने सुपने विच तुसी मिले असानू असां धाग लवकड़ी पाई, निरा नूर तुसी हथ ना आए साडी कंबदी रही कलाई, धा चरणा ते सीस निवाया, ये उस सुपने की गल कर रहे हैं, धा चरणा ते सीस निवाया साढ़े मथे छू ना पाई, क्योंकि सुपना सी तुसी उच्चे असी नीवे सी साड़ी पेश ना गई आकाई, फिर लड़ फड़ने नू उठ दौड़े पर लड़ ओ बिजली लहरा उड़दा जांदा पर ओ सानू छू अपनी गया लाई, ओदा लड़ नहीं फड़िया गया। ये सारा सुपना सुना रहे हैं। फिर अगला बचन क्या, उड़दा जांदा पर वह सानू छू अपनी गया लाई, थोड़ी जी छू ला गया, थोड़ा जा आनंद दे गया, उहदा लिशकारा जिहड़ा सी ते उहदे नाल की होया, कहन लगे जाग आ गई। जदों जाग आई ते कहिंदे जाग दे विच जदों मैं अपने शरीर वल ध्यान मारिया ना, मिट्टी चमक पई ए मोई, आ मरिया होया शरीर चमकन लग पिया, इहदे विच ओह खुशी आई जिहड़ी सारी उम्र मैं कदी अपने शरीर विच वेखी नहीं सी। मिट्टी चमक पई ए मोई, मिट्टी कह रहे ने शरीर नूं, ए मरी हुई मिट्टी विच चमक आ गई, मिट्टी चमक पई ए मोई ते तुसी लूआं विच लिशके, लूआं दे विच तेरी याद लिशकन लग पई। वह बजुर्ग कहिंदा है कि बड़ी मुश्किल दे नाल एक सिख ने मेरी बांह फड़ के मथा चुकिया ते कलगियां वाले ते उस वेले वक्त ते कोई रहमत दे विच आए होए सन ते क्या भी सिखा जा तू निहाल है, फिर हुण किवें जिउंदे हो। वह कहिंदा हुण 24 घंटिआं बाद जदों मेरा जी करे एक बारी मैं उसे दुनिया में चला जाना जिथे उदों इह घटना वापरी सी, ते जदों मेरा ध्यान उत्थे चला जांदा है ते शरीर विच उही चीज फिर जाग पैंदी है, सब कुछ उसे तरह हो जांदा। इहनूं कहिंदे ने प्रेम नूं जगाउणा। ਇਹ ਗੱਲ ਖਿਆਲ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਾਪਰੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਕੱਲੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਉਹ ਅਵਸਥਾ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੰਨ ਲਓ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਝਗੜੇ ਸੀ, ਗਾਲੀ ਗਲੋਚ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਕ੍ਰੋਧ ਆਇਆ ਸੀ, ਅੱਜ ਵੀ ਕਿਤੇ ਇਕਾਂਤ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਉਸ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਚਿੱਤ ਨੂੰ ਖਿੱਚ ਕੇ ਲੈ ਜਾਣਾ
थोड़े समय विच आवाजा कन्ना विच गूंजन गियां और गूंजद्या गूंजद्या शरीर जिहड़ा क्रोधित हो जाएगा कंबल लग पैगा ते जिहड़ी अवस्था उदों बणी सी उह हुण बण जाएगी। इस तरह कई बार हुंदा है ना साडे जीवन विच पुराणी घटना याद आ जाए ते मन उसे हालत विच शरीर नूं खिच के लै जांदा है ते फिर याद रखिए जे गलत घटनावां याद आया शरीर उस हालत विच जांदा है ते गुरु के सवारियों जे चंगी घटना वापरी होवे ते उह भी वापस आ सकदी है उहनूं भी जगाया जा सकदा है। इसलिए सियाणियां दी खोज उह कहिंदे ने चंगीआं घटनावां नूं जीवन विच जुगा ते गलत नूं फूक मार के बुझा दे। जिहड़ियां जीवन विच वधिया घटनावां वापरियां ने उहनां नूं परत परत के जगाओ उहनां नूं परत परत के पैदा कर ते जो गलत होईआं ने उहनां नूं परत के याद ना कर उहनां नूं छड्ड दे क्योंकि याद दे राहीं उह फिर जागदियां ने फिर तैनूं पकड़ लैंदियां ने। इस करके बेनती कर रहा सी कि ऐसा ते कोई भी मनुख पत्थर नहीं जिहदे जीवन विच इक वारी भी अपने रब नाल प्रेम की पींग ना पई होवे उहनूं परत परत के जगाया जा सकता है परत परत के उठाया जा सकता है। वह कहिंदा मैं परत के हुण उस आसरे जी रहा वह छू मैनूं याद है वह मेरे कोल है उहदे नाल मैं जिउंदा ते मैनूं हुण मरन की भी चिंता नहीं क्योंकि वह दोवां जहानां दा मालक है इधर भी उहने कृपा कीती है ते पारले पासे ते सरकार ही उहदी है। इस करके सतगुरां ने अज दे पवित्र शब्द दे विच किन्नी तरह की होमै गिणी। उस बजुर्ग ने कहा कि मैं 60 साल तो लैके 10 साल कलगियां वाले दे चरण फड़े ने ते मेरी ये मनाउते पहला मैं सोचता सी आ जिहड़े गुरुद्वारे गुरु कोल जांदे ने इन्हां दा काहदा जीवन है ये विचारे ना खांदे पींदे ना हसदे खेडदे पर जिदण दा मैं कलगियां वाले दे चरणां नूं हथ ला बैठा उदण दा अंदर कहिंदा है भी 60 साल गर्क कर दिते नहीं पता ते हुण लगा भी जीवन की हुंदा है ये 10 साल तो समझ आई है। इस करके ये कादे करके सतगुरु कहिंदे ने जिहड़ा शब्द मैं आप जी नाल सांझा कर रहा सां कबीर साहब दा 12 वर्ष बालपन बीते 20 वर्ष कछ तप ना कियो ए 30-32 साल और 30 वर्ष कछ देव ना पूजा फिर पछताना बिरध पयो हुण 62 साल तो अगे फिर परत के ते वाल काले होण नहीं लगे ना इन्हां ने लाल होना है। इसलिए सतगुरु कहिंदे ने गुरु अमरदास सच्चे पातशाह ने बजुर्गी विच सेवा कीती और उन्होंने होमै नूं मिटाउण दा उपदेश दिता। इस शब्द दे विच गुरु नानक साहब ने इस मन की विगड़ी हुई हालत होमै किवें मनुख नूं अपनी गिरफ्त विच रखदी है। सतगुरु कहिंदे होम विच आया साढ़े वार वार आउण दा कारण साडे मन दे उत्ते पई हुई होमै दी काई है होमै दा पड़दा है। ये एक एहसास पाया सी रब ने कि मनुख जिउंदा रहे पर इहने उहनूं वधा दित्ता है उह ज्यादे वध गई है हों करके मुड़ मुड़ के आउणा पैंदा है। वार वार मनुख उहनां गलियां विचों लंघदा जिथों पहलां कई वारी लंघिया सी इसलिए उह पुराणियां हो जांदियां ने। जीवन पुराना क्यों लग रहा है क्योंकि इतों बड़ी बारी गुजरे केत्या के बाप केत्या के बेटे केते गुर चेले फुन हुए कई बारी गुरु बने कई बारी चेले कई बारी पिता कई बारी पुत्र बड़ा समा हो गया है। मुद्दत हुई घर से निकले को वो घर तो मुद्दत हो गई निकलने बहुत समा गुजर गया है ते हुण ते पता भी नहीं भी घर भी कहड़ा है हुण ते सड़क नूं घर बना ही लिया है आपां आ सड़क ही है जिथे आपां जीवन गुजार रहे हैं हुण तां भिखारी हो ही गए हां वी चौंक विच ही जीवन निकलेगा ये चौंक ने सारे आ जिहड़े साडे घर ने घर नहीं हन। सतगुरु कहिंदे घर दा तैनूं पता नहीं लगा अजे जिद्दण घर दा समझ आ गई ना ते तूं इस दुनिया नूं फूक मार के उड़ा देंगा घर कोई होर है जिथे जाके निश्चिंतता आउंदी है जिथे जाके मनुख यह कह देंदा है कि हुण मैनूं होर कुछ नहीं चाहिदा यह जीवन की संपूर्णता है। जिन्ना चिर तेरा अंदर खोज विच है जिन्ना चिर तेरा मन कुछ लभ रहा है कुछ खोज रहा है तड़फ रहा है यह निशानी है सिग्नल है तेरे जीवन का मीटर दस रहा है तू अजे राह विच बैठा है अजे पहुंचा नहीं।
इस लई ये घर तो है ही नहीं, तू तो चौंक नू घर बना लिया, तू तो भिखारी है, चौंक दे विच खड़ा होया है, भीक मंग रहा है, कदी किसी चीज की भीक मंगना, कदी किसी चीज की। और इस जगत के भिखारी रजे हुए लोगों तो एक पक्ष में चंगे ने, क्योंकि दोवें रोंदे ने। सतगुरु कहिंदे हों विच हसै हों विच रोवै। इत्थे बीमार भी रोंदा है, तंदुरुस्त भी रो रहा है, करूप भी रोंदा है, सुंदर भी रो रहा है, इत्थे बजुर्ग भी रोंदा है, नौजवान रो रहा है। रोण की आवाज में थोड़ा जा फर्क पैंदा है, रोण के थावां विच फर्क पैंदा है। कोई चौंक विच रोंदा है, कोई गड्डी विच रो रहा है, कोई खुले आम रो लैंदा है, कोई कमरा बंद करके रोंदा है। उस एक तो बिना नानक कहो ना सीजई, तू सफल नहीं होएगा, तेरा रोना खत्म होने वाला है ही नहीं। तू होर रोणियां नू चिट्ठियां दे रहा, सदे दे रहा है, तू होर दुख नू अपने जीवन दे विच बुला रहा है। इसलिए गरीब दा रोना तां फिर भी बहुत वधिया, क्योंकि वह रो रहा है, गरीब है, गल फबदी है, गल ठीक लगती है और चल जाता है, क्योंकि उहदे कोल माया नहीं, गरीब है, उहदा रोना तां फबदा है, चंगी गल लगती है और वह खुल के रो लैंदा है। चंगी तरह, चंगी तरह रोना भी जीवन नूं हौले कर दिंदा है, वह चंगी तरह रो लैंदा है। पर अमीर तो बेचारा खुल के रो भी नहीं सकता, भी लोग कहिंदे ने भी इहनूं की होया है, कुछ है तो नहीं, इनू है भी कुछ नहीं, फिर भी यह मर रहा है, फिर भी दुखी है, फिर भी बेचैन है, इस करके वह बेचारा खुल के रो भी नहीं सकता, पड़दा पा के। इसलिए छोटे छोटे लोग बाहर रो लेंदे ने, बड़े बड़े लोग अंदर रो लेंदे ने, फर्क कोई नहीं। बाबा फरीद जी ने ता ही कहा सी, मैं जानिया दुख मुझको, दुख सबाया जग, उच्चे चढ़ के देखिया घर घर यह अग। हाँ, इना को फर्क लगता है, दूर किसी के घर अग लगी हो तो उस अग का घर जिहड़ा रंग लगता है केसरी रंग का, बसंतरी, इनू बसंतर ता ही कहा गया है, उसनू बंदा बसंतर कहिंदा है। इसलिए अखाण बनिया होया, एक मुहावरा है कि दूर घर नू लगी हुई अग अग नहीं दिसदी, वह बसंतर दिसदी, बसंतर बड़ी सोहनी दिसदी है, है तो अग अग लगी हुई पर दूर लगी हुई है। जिन्ना चिर दूर रहेगी बसंतर दिसेगी, जो अपने आप नू लग गई उदो अग बन जाएगी, उदो गर्म होगी, उदो सेक देगी, उदो दुख देगी। संसार के यही अर्थ ने, अग जिहड़ी है बसंतर, दूरों ठीक लगेगी, नेड़े आ गई सेक लगेगी। सतगुरां ने तरीका दसिया, इनू दूरी ते रख, इनू छड्डण वास्ते नहीं कहा। जे तू इहदे तो सेक लैणा है, जे इहदे तो आनंद लैणा संसार तो, तां तू जानना है तू घर विच बलदे होए चुल्हे तो हाथ दूरी ते रखे, तां तैनू सेक देणगे, हीट देणगे, आनंद देणगे। जे तू उहनां नूं फड़न दा यतन कीता, उस अग नूं तेरे हत्थां नूं साड़ देंगे। इस करके हौं जिहड़ी है एक तरह की अग्नि गिणी। सतगुरां ने कहा हौं विच आया, मुड़ मुड़ के मनुख हौं करके आउंदा है, हंकार करके जन्म हुंदे ने, जन्मां दे विच कई तरह के अगों होर रस्ते मनुख नूं मिलदे ने। हौं विच गया और इस जन्म तो बाद भी मनुख ने यतन नहीं किया इस होमे नूं छड्डण दा। इत्थे होर पंड इकट्ठी कर ली, होर इहदा भार वधा लिया, होर बोझ वध गया, मैं करके जिउंदा रहा। हौं विच जम्मिया, हौं विच मुआ, होमे विच ही जन्म लिया सी और होमे करके मौत हो गई, होमे दे रहिंदिया रहिंदिया मौत हो गई, हौं विच जन्म लिया। इस करके जन्म लैंदिया सार रोण होया सी, रोया सी। उस दौलतां ने गुरु नानक साहब के जन्म समय उहदे पिता सतगुरां दे पिता नूं इह शब्द कहे सन, पंडित हरदयाल जिन्हें पत्री बनाउणी सी गुरु साहब दी, उस समय दा रिवाज सी। इहदा अर्थ इह नहीं वी सिख जगत विच पत्री बनाई जांदी, उह सिर्फ इह सी कि उस वक्त दा समाजिक कानून इह सी पत्री बनाउणा। उहनूं बुलाया गया, उहने दौलतां नूं बुलाया, जदों इस बच्चे दा जन्म होया सी गुरु नानक साहब दा, उस वक्त दा हालात की सी, उन्हें क्या हालात बिल्कुल अलग सी, क्योंकि यह रोया नहीं, मैं बहुत यत्न किया रवाउण दा,
पर यह रोया नहीं है, यह थोड़ा जहा हसया सिर, यह रोया नहीं है, यदि विलखणता से वखरापन से। और जो जन्म होया उस वक्त बधाई देण वास्ते गुरु साहब के पिता मेहता कल्याण दास वो कुछ लैके आए, धन आदिक माया पा के थाली दे विच देण वास्ते लैके आए। दौलत उथे बैठी सी, चौंकड़ा मारिया होया सी, मस्त सी। ते मेहता कल्याण दास भी बड़ा कंजूस, तुसीं जानदे हो किन्नियां घटनावां वापरियां गुरु साहब दे पिता, वह भी थोड़ी जी कंजूसी करदे, क्योंकि पटवारी होवे ते फिर कंजूस ना होवे, दो चीजां मिलदियां ने। इस करके लैके पहले ही घट आया, उन्हूं पता सी भी दौलतां फिर मंगदी, हर एक तो लड़दी है, ज्यादा लैके जांदी, इस करके पहले ही घट लैके आया। पर अज दौलतां नूं किसे हालत विच वेख्या भरी हुई, जिवें जिवें कोई सम्राट बैठा हुंदा, जिवें कोई बादशाह बैठा हुंदा। मैं तां कल्याण दास बाबे नूं की पता सी किहड़ी दुनिया विच है, ना उहनूं इह पता वी तेरे घर कौण आ गया है। उहने आवाज दित्ती, दौलतां आ वधाई लै, झोली कर, झोली करके धन पवा लै विच। एक बारी क्या नहीं बोली, फिर दूजी बारी उच्ची आवाज विच क्या, अंदरों सुरती टुटी। बाहर वेख्या बाबा कल्याण दास कोई धन देना चाहते ने, बधाई देनी चाहते ने। उथे इतिहास ने शब्द कहे ने, दौलतां ने लफ्ज कहे सन, मैं तां रहण दे। उन्हें कहा झोली कर, ते दौलतां ने कहा सी झोली तां करां जे झोली खाली होवे, उह तां भरी हुई है पहिलां, तू लैना ते गल कर, इत्थे हुण कुछ नहीं चाहीदा। पर बाबा कल्याण दास जी नूं इह शब्द समझ विच ना आए, की कह रहे, इह चीजां समझ विच आउण वालियां नहीं हुंदियां। शायद उहने कहा होवे रात दी नींदरा सी इहनूं, जां इहनूं समझ नहीं आई किहड़ी गल कर रही है, पता नहीं लग रिहा। इतिहास ने इह लफ्ज लिखे ने, दौलतां ने शब्द कहे सन, मैं तां रहण दे, मैं तां रज गई। ये जन्म साखी वाले दे लफ्ज ने, उहदा जीवन भरिया गया दीदार करके। इस करके उथे संसार दे विच सतगुरु कहिंदे जम्मिया ते मुआ पहली तुक दे विच हजूर कृपा कर रहे ने। सो अगे ये सारे होमे दे सरूप इन्हां श्लोकां दे विच चलणगे, दो तीन दिन दे विच यतन करांगे इन्हां श्लोकां दी, सतगुरु कृपा करन। सो अज समय दी समाप्ति है, इनियां बेनतियां आप संगतां नूं प्रवान कर लैणियां। सारियां संगतां जो बड़े लंबे समय तो बड़े प्यार नाल हर रोज वध तो वध गिनती विच गुरु चरणां विच पहुंच रहे हो, सारियां दा बहुत धन्नवाद है। इहदे नाल कल भाई साहब ने कोई गल इस तरह की कही है जाण पाए कथा बारे, वैसे मैं कहना नहीं सी चाहुंदा, पर उन्होंने गल कह दिती समय बारे, ਭਾਵੇਂ ਲੰਬਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀਜ਼ਾ, ਪਰ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਵਾਸਤੇ ਦਾਸ ਇੱਥੇ ਰਹੇਗਾ। ਸੋ ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨੀ, ਇਸ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨੀ, ਇੰਨੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀਆਂ, ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।